हेलो गाइस, तो आज आप देख सकते हैं हम जा रहे हैं अपने बर्ड्स के लिए पिंजरे के लिए जाली लेने के लिए। तो हम दुकान पर पहुंच चुके हैं। तो अभी हम जाली सिलेक्ट कर रहे हैं। ये जाली हमने सिलेक्ट की है, आप देख सकते हैं। ये मेरा मामू है, ये मेरे साथ आया हुआ है। और ये भाई पे हिसाब कर रहा था, हिसाब करके भी नाप ले रहा है। नाप ले ली मेरे ख्याल, हाँ नाप ले रहा है भाई, नाप ले गई कटिंग कर रहा है। और कटिंग करने के बाद हमने थोड़ा वीडियो को आगे कर दिया, और वीडियो को आगे करने के बाद फिर से ही कटिंग कर रहा था। थोड़ा टाइम लग गया कटिंग करने में, कोई बात नहीं। और कटिंग करने के बाद हम चले गए थोड़ा आगे, उस बाकी दरबार से सामने हो गए हम पहुंचे बर्ड्स वाली दुकान पर। चाचा बैठा हुआ था, देख सकते हैं।